दुनिया की ऐसे जहरीले जानवर जिनका एक बूंद आपको मौत की नींद सुला सकता है। नंबर 1, स्लो लोरिस। ये बंदर से दिखने वाले जानवर भले ही भोला भाला और शांत लगे, लेकिन है बड़ा खतरनाक। अगर ये जानवर किसी को काट ले तो उसका जान बचाना बहुत ही मुश्किल है। इसका शिकार अक्सर वही बनता है जो इसकी मासूमियत को देखकर घर पे पालता है। नंबर 2, पॉइजन डार्ट फ्रॉग। आपने बहुत सारा मेंढक देखे होंगे, लेकिन ये दुनिया के सबसे जहरीला मेंढक में से एक है। ये मेंढक इतना जहरीला होता है कि इसको काटने की भी जरूरत नहीं पड़ती, आप बस इसे छू लो और काम तमाम। नंबर 3, ब्लैक मांबा। इन सांप का मुंह अंदर से काला होता है, इसीलिए इसका नाम ब्लैक मांबा है। ये दुनिया के सबसे तेज चलने वाला एक जहरीला सांप है। ये एक ही हमले में किसी भी इंसान या जानवर को मार सकता है।